साइड की। चल अपन बाहर निकल नहीं सकते, पूरे गिर हो जाएंगे यार। चलो इधर की बना लो। देख लो फुल भरा ही है मतलब। इधर देखो पानी, देखो इधर ये सब पानी देखा तुमने? पहली बार देख रहा हूँ डैम में कितना पानी। हमने देखा है चपूल ज़्यादा हाँ